दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि खांसी को घर पर ही कैसे ठीक करें। जी हाँ दोस्तों, अगर नॉर्मल खांसी है, कितनी भी तेज़ खांसी आ रही हो तो 1 मिनट में घर पर ही सही करें। ये बहुत बढ़िया तरीका है दोस्तों खांसी सही करने का। सिर्फ 2-3 बार खाने से ही आपकी नॉर्मल खांसी जो है जड़ से ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। इससे पहले दोस्तों हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। चलो दोस्तों, मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे खांसी सही करें। खांसी सही करने के लिए दोस्तों हमको लेना होगा एक अमरूद का पत्ता। अमरूद का पत्ता लेना है दोस्तों। जैसे नया पत्ता जो नई कल्ती आती है ना अमरूद पे, जैसे ये देख रहे हैं आप लोग, ये नए गंती हैं। ये देखिए, ये नई गंती हैं। ये नई गंती जो आ रही हैं ये लेनी है दोस्तों। तो दोस्तों ये देखिए, ये गंती ऐसे तोड़ लीजिएगा दोस्तों। देखिए सही सी साफ। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, हमने ये पत्ता ले लिया है अमरूद का। और दोस्तों लेना है थोड़ा सा नमक। थोड़ा सा नमक लेना है दोस्तों। ये दोस्तों देखिए ये पत्ता है और ये दोस्तों हमने नमक लिया है। दोस्तों ये नमक पत्ते पे रख के इसको थोड़ा रख लेना है दोस्तों, नमक पत्ते पे। और दोस्तों देखिए इस तरह से, और इसको दोस्तों ऐसे करके फोल्ड कर लीजिए दोस्तों। ये ऐसे बना लीजिए। और दोस्तों सुबह शाम 2-3 बार खाने से आपकी खांसी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। ये और आपको कुछ नहीं करना है, खाली एक पत्ता लेना है और थोड़ा नमक लेना है और इसको 2-3 बार खा लीजिए दोस्तों। आपकी खांसी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। दोस्तों हमारा चैनल नया है, हमारे चैनल को एक बार लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू दोस्तों।